भाई धीरज भाई ये कहाँ ले आया तुमको? ये मैं तुम्हें लाया हूँ आर्टिफिशियल जंगल में। भाई ये बता रहे हैं सब असली है। यस, ये सब असली है भाई। एक बार दिखाना तो ये कैसे असली है, बताना भाई ये कैसे असली है, इसकी चोंच देख तू, चोंच देख इसकी। तो ये मतलब कैसे बनाए हुए हैं? स्किन वगैरह सब एक्चुअल यूज करी हुई है, अंदर से ट्रीटमेंट किया हुआ है ताकि ये खराब नहीं हो। इन पे केमिकल लगाया हुआ है और Exactly, चिपकाया हुआ है। जी। वाह यार देखो आप, क्या ही गजब चीज है ये, एकदम ओरिजिनल। इनकी प्राइस क्या है? पैर देखो ना।